मुझ में कई बाकी थोड़ी सी है जिंदगी। तो गाइस आज हम आपको एक बेहतरीन सिंगर से मिलाते हैं जो हमारे साथ यहाँ हमारे बड़े भाई भी है। Hi guys, subscribe our channel and like my video and a song। और भाई का चैनल है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड कमेंट जरूर फिर कीजिएगा वीडियो। बड़े भाई और सुना आपको दो सुनाता हूँ एक आपको सॉन्ग, बहुत क्लासिकल है, बहुत एक फेवरेट सॉन्ग है। हीरे मोती मैं ना चाहूँ, मैं तो चाहूँ संगम तेरा, मैं तो तेरी सैया तू है मेरा सैया, सैया तू जो झूले प्यार से आराम से हो जाऊं मैं तेरे वास्ते हो जाऊं। तो गाइस आप देखिए आप इनकी आवाज़ नेक्स्ट शूटिंग है ना, सुन सकते हैं। तो सोचिए सपोर्ट गाइस, ये आवाज़ हमारे को और आगे चाहिए तो आप देख सकते हैं। Thank you guys, support my channel and Okay, guys. my channel name is Chetan Gill Vlogs and subscribe my channel and is my cousin and इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा guys। Thank ऐसी you। आवाज़ को उभारे और